कैसे हो आप सभी। आजकल सर्दियों में सभी को जुकाम, खांसी, बुखार और छाती जाम हो जाती है, तो उसके लिए मैं बना रही हूँ स्पेशल दवाई, दादी नानियों का बताया हुआ नुस्खा। इसके लिए मैंने गुड़ को घोल लिया है थोड़ा सा पानी डाल के। अब इसमें अजवाइन को डाल दूंगी। थोड़ी सी अजवाइन डालने के बाद इसमें हम थोड़ा सा काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे। ये काली मिर्च डाल दी हमने और थोड़ा सा हम इसमें शुंठ डाल देंगे। थोड़ी सी हमने इसमें ये डाल दी है शुंठ। अब थोड़ी सी हम इसमें इलायची पाउडर डाल देंगे। ये आप देख सकते हैं 5 से 6 इलायचियों का पाउडर इसमें डाल दिया है। अब इसमें हम थोड़ा सा सेंधा नमक भी डाल देंगे, चुटकी भर। अब आप देख सकते हैं कि ये हमारा नुस्खा बनकर तैयार हो गया है। अब आप इसको सुबह शाम एक एक चम्मच ले लेना और साथ में गर्म पानी लेना। पीछे से ठंडा पानी मत पीना। 1 चम्मच इसका लेना और आधा गिलास गर्म पानी लेना है। सोते सोते शाम को भी और सुबह भी आपकी जितनी भी छाती जाम होगी सारा बलगम निकल जाएगा।